सुबह करीब 8 बजे के आसपास मांडलगढ़ उपखंड के पिताजी का खेड़ा। ग्राम पंचायत मुकुंदपुरिया में भारी बारिश के चलते एक मकान का बरामदा अचानक ढह गया। हादसे में मकान की तीनों पट्टियां गिरने से पूरा मकान जमींदोज हो गया। जानकारी के अनुसार ये मकान स्वर्गीय कालू जी बैरवा के पुत्र नंदा जी बैरवा का बताया जा रहा है। हादसे के समय परिवार के सदस्य घर पर मौजूद थे। इस दौरान नंदा जी की बेटी पिंकी को मामूली चोटें आईं। परिजन उसे तुरंत मांडलगढ़ अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उसकी हालत स्थिर बताई जा रही है। स्थानीय प्रतिक्रिया और सहायता की मांग। भारी बारिश से हुए इस हादसे के बाद भीम आर्मी के जिला उपाध्यक्ष दुर्गालाल बैरवा आजाद मौके पर पहुंचे और प्रशासन से गरीब परिवार को तुरंत आर्थिक सहायता और पुनर्वास सहायता उपलब्ध कराने की मांग की। उन्होंने तहसीलदार, एसडीएम और सरपंच से आग्रह किया कि परिवार की स्थिति को देखते हुए आपदा राहत कोष से मदद दी जाए, ताकि परिवार फिर से अपना आशियाना बना सके। स्थानीय लोगों ने जताई चिंता। ग्रामवासियों ने बताया कि पिछले कुछ दिनों से क्षेत्र में लगातार बारिश हो रही है, जिससे कई पुराने मकानों में दरारें आ गई हैं और गिरने का खतरा बना हुआ है। ग्रामीणों ने प्रशासन से ऐसे परिवारों का सर्वे करवाने और सुरक्षा के इंतजाम करने की भी अपील की है।